Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट माड़ी आसूची भयंकर घूर्णिझड़ ओडिशा समेत यह स्थान में प्रबल बर्षिपे तेज एने सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग तेज जाना संपूर्ण अपडेट क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आम ये चैनल में नुआ ही भिड देखुते पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज दिल्ली एनसीआर समेत समग्र उत्तर भारत में पाग हठात परिवर्तन होउछे। भारत पाणीपाग विभाग आईएमडी अनुसार पश्चिम झड़ पुणी सक्रिय आज आसंता दिल्ली एनसीआर समेत अनेक राज्य में पाग मेघुआ रहा सहित हल्का वर्षा होवर संभावना रही। पाणीपाग विभाग अनुसार आसाम अरुणाचल प्रदेश और ओडिशा भली उत्तर पूर्व राज्यगुड़िक घूर्णी बात्या परिस्थिति सृष्टि होपे। हिमाचल प्रदेश और जम्मू काश्मीर अनेक अंचल तुषारपात जो तापमात्रा माइनस अच्छी। पाणीपाग विभाग अनुसार बर्तमान यह अंचल गुड़िक तुषारपात जारी रहिबो, जार प्रभाव पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश बिहार दिल्ली एनसीआर मध्यप्रदेश और राजस्थान में देखा तेबे पहाड़ गुड़िक तुषारपात जो यह राज्यगुड़िक ठंडा बढ़ीपे। अन्यपटे किसी राज्य में हाल्का कुहुड़ी सतर्क सूचना जारी तेबे आजिकल पारद वृद्धि जो केवल सकाळ और संध्यार ठंडा अनुभूत होउछि, किंतु एबे दिल्ली एनसीआर किछि दिन सकाळे हाल्का कुहुड़ी देखा जाउछि। तेबे आज राति सुधा हाल्का वर्षा होवार पूर्वानुमान कराଯାଇଛି। पाणीपाग विभाग अनुसार आसंता काली तापमात्रा सर्वनिम्न 10 डिग्री और सर्वाधिक 30 डिग्री सेल्सियस पर्यंत पहुंची पारे। बदलुवा पाग सहित उत्तर भारतर अनेक राज्य में घन कुहुड़ी जो येलो अलर्ट जारी कर।